तो गाइस कल हमने बनाया था साउंड हाशिरा की ड्राइंग और आज हम लोग इसी पे कलरिंग करने वाले हैं। और गाइस आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि भैया इस पे वाटर कलर्स करना, तो इसीलिए मैंने वाटर कलर ही यूज किया क्योंकि ये तो मेरा भी फेवरेट है। और वाटर कलर्स में हाईलाइट्स छोड़ना बहुत ही मुश्किल होता है, इसीलिए मैंने मास्किंग फ्लूइड का यूज किया है। और इस ड्राइंग में मैंने बहुत ही ज्यादा डिटेल्स ऐड करने की कोशिश करी है। और अगर आपको इसकी आउटलाइन का वीडियो देखना है तो नीचे रिलेटेड वीडियो पे क्लिक करके देख सकते हो। बाकी कमेंट्स बताना कि आपका फेवरेट हाशिरा कौन है। और ये देखो हमारा तो ड्राइंग भी कंप्लीट हो गया। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना एंड बहुत अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब भी करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।